हाइ फ्रेंज कोकुवित नीशु में आप सभी का स्वागत है जैसे कि आप जानते हैं आज हम बनाने वाले हैं इंस्टंट बेशन के मोदक यह बहुत ही इंस्टंट बनते हैं और बहुत ही यम्मी होते हैं तो चलिए बनाना सुरू करते हैं, सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रख ली है, तो मैं कढ़ाई में सबसे पहले देशी घी एड़ करूंगी, फिर इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे एक कब बेसन, मैंने बेसन को अच्छे से चाल के लिया है, फिर इसे हम अच्छी तरीक से भून लेंगे, और इसे भूनते भूनते हम इसके सारे लंस अच्छी तरीके से फोड लेंगे, जो इसमें गुटलियां पड़ी हुई है, तो इस टाचुला की मदद से में सारी गुटलियों को अच्छी तरीके से फोड लेती हूँ, तो देखिए मैंने अच्छी तरीके से सारी गुटलियां फोड दी हैं जो हमारा बेसन है वो अच्छी तरीके से ऑईल रिलीफ कर रहा है तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से भून लिया है अब इस स्टेज पर मैं इसमें डालूंगी मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है तो इसे मिक्स करने के बाद मैं यहां पीसमें एड करूंगी थोड़ा सा फ्रूट कलर मैंने एलो कलर का ही फ्रूट कलर लिया है अब इ के लिए डालेंगे लाइची पावडर और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे गैस से नीचे उतार देंगे और एक प्लेट में इसे चांस्वर कर रही हुआ कि यह अच्छे तरीके से mix कर लीजिए, तो देखिए मैंने इस अच्छे से mix कर लिया है, अब मैं लूँगी मोदक का माउल्ड, इसे मैंने already grease करके ही रखा है, अब हम अपने मिश्रन को दोनों तरफ अच्छी तरीके से set कर देंगे, तो देखिए मैंने थोड़ा-थोड़ा मिश्रन इसमें अच्छी तरीके से रख दिया है, मिश्रन रखने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से dry fruits, आपको जो भी dry fruits पसंद हो, आप वो dry fruits यहां पर use कर सकते हैं, तो देखिए मैंने यहां पर थोड़े से काजू काटके रखे हैं, तो मैं बीच में काजू रख लूँगी और mouth को हम अच्छी तरीके से बंद कर देंगे, तो देखिए मैंने mouth अच्छी से बंद कर लिया है, और जो extra इसमें से निकल रहा है मिश्रन, हम उसे निकाल देंगे बाहर के side, और इसे अच्छी तरीके से प्रेस करके, इसे अच्छी से अब हम खोलेंगे, तो देखिए हैं देखिए कितना बढ़िया लग रहा है अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए ओके फ्रेंस मैं आप से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसीपी कीजिए साथ बाइ